الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى देखनी है महशर में
عزت رسول اللہ، قبر میں لہرائیں گے تاہ شر چشم نور کے، جب جلوہ فرماؤگی طلعت رسول اللہ کی، منکر دور ہو ہم رسول اللہ کے، اور جنت بھی ہے رسول اللہ کے، جو سے مستغنی ہوا گیا ہے خلیل اللہ، بحاجت رسول اللہ کی، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و امن والہ و اعظم برہانہ و اعظم شانہ و جل شانہ دی حمد و ثنا بعد امام الانبیاء سر عالم فخر عالم رازدار رب العلا آمنہ دلال مدینہ دے تائیدار سر عالم فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ مقدسہ اندر ہدیے درود و سلام عرض کروں تو بعد نہایت واجب الاحترام بزرگوں دوستوں سامعین و حاضرین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب ذوالجلال دی بارگاہ مقدسہ اندر عاجزانہ التجا ہے کہ مولا تعالی جل شانہ سانو سب نوں لالچ اپنی رحمت دا، خوف اپنے عذاب دا عطا فرماوے، اور پکی سچی توبہ کرن دی توفیق نصیب فرماوے۔ امام الانبیاء سرور عالم فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت دے کبریٰ دی دولت نال بھی مالا مال فرماوے۔ تساں حضرات بخوبی اس چیز تو واقف ہو، یہ مہینہ شعبان المعظم شریف دا مہینہ ہے، روزہ دوسرا عشرہ شروع ہے، اج 14 شعبان المعظم شریف ہے، دن بھی بڑیاں برکتاں بڑیاں عظمتاں والا ہے، اور رات بھی بڑی عظمتاں تے بڑی برکتاں والی رات ہے، اور اس رات اندر ساڈے سب دا نامہ اعمال خالق کائنات جل شانہ دی بارگاہ مقدسہ اندر پیش ہوئے گا۔ پورے سال اندر جو اساں کمایا ہے، جو اساں کیتا ہے، نیکیاں کیتیاں نے تاویں، کسی نہ ظلم کیتا ہے، زیادتی کیتی ہے، کسی نہ نیکی کیتی ہے، جو بھی کیتا ہے، پر ساڈے سب دا نامہ اعمال رات نوں رب دی بارگاہ مقدسہ اندر پیش ہونا ہے۔ ساڈے کول ہجے مہلت ہے، وقت ہے کہ اساں پیش ہون تو پہلا پہلا رب دی بارگاہ مقدس اندر گڑ گڑا کے رو کے معافی مانگ لئیے، تاکہ مولا تعالیٰ جل شانہ سانوں معاف فرما دے۔ وہ قادر مطلق ذات ہے، معاف فرمان والی ذات ہے، انشاءاللہ العزیز بندہ جو سچے دل دے نال نا معافی منگدا ہے نا، تو رب ذوالجلال ضرور اپنے بندے نوں معاف فرما چھڑتا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، عالی شان ہے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، شعبان شہری
یعنی شعبان المعظم میرا مہینہ ہے، اور سرکار نے کہ فرمایا اس مہینے اندر بندہ دا نام اعمال رب دی بارگاہ وچ پیش ہوتا ہے۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام دے حدیث شریف دے الفاظ اگے آئے نے، سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ رجب المرجب اور رمضان المبارک دے درمیان ایک ایسا مہینہ ہے جنوں شعبان المعظم آخدے نے، اور وہ مہینہ بڑیاں شانہ والا مہینہ ہے، لیکن لوگ دی شان تو غافل نے۔ اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام خود شعبان المعظم دے مہینے روزے رکھدے سن۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام خود شعبان المعظم دے مہینے چ روزے رکھدے سن، اور حتیٰ کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تک ارشاد فرمایا ہے کہ شعبان المعظم دی 15ویں رات جاگ کے رب ذوالجلال دا ذکر خیر کرو، ذکر کرو، دن نو تو سارا روزہ رکھو، دن نو تو سارا روزہ رکھو۔ تو بندہ جب روزہ رکھتا ہے تو روزے دی جزا رب فرماندا روزہ میرے لیے ہے تو میں روزے دی جزا خود دینا ہوں۔ اس واسطے دعا کرو اللہ تعالیٰ جل شان ہم سانو سب نو توبہ کرن دی اپنی بارگاہ دے اندر توفیق عطا فرمائے۔ مختصر وقت اندر جس موضوع تے جناب دے سامنے لب گشائی کرنی ہے وہ ہے جنت اور جنت والوں کی صفات اور اصلاح معاشرہ۔ ان سمجھو کہ چند اصلاحی گلاں خالق کائنات جل والا نے اپنے پاک کلام اندر ارشاد فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ رب ذوالجلال نے فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، بے شک وہ لوگ جڑے ایمان لے آئے اخلاص دے نال، بے شک وہ لوگ جڑے ایمان لے آئے مخلص ہو کے اخلاص دے نال، پھر انہوں نے نیک اعمال کیتے، اولائک ہم خیر البریہ، تمام مخلوق تو افضل اور اعلیٰ اور بہتر نے۔ رب نے فرمایا کہ تمام مخلوق تو اور اعلیٰ بھی نے، افضل بھی نے، بہتر بھی نے۔ کیوں؟ اس واسطے کہ وہ ایمان بھی لے آئے، ایمان لے آن تو بعد انہوں نے نیک اور سہلیا اعمال کیتے، پھر اس سے قائم رہے، تو رب نے فرمایا اولئک ہم خیر البریہ، بے شک سب تمام مخلوق تو اعلیٰ اور بہتر او نے۔ بزرگان دین فرماندے نے کہ ساڈے معاشرے دے اندر، ساڈے اس معاشرے دے اندر اساں اج کل بہتر انہاں لوگاں نو سمجھنے ہیں جہدے کولوں زمین ہوئے، کوٹھی ہوئے، کار ہوئے، بینک بیلنس ہوئے۔ اساں آنے ہیں کہ یار اے تمام محلے دار نالوں چنگا بندہ ہے، اچھا بندہ ہے، چنگا ہے، بہتر ہے، اعلیٰ ہے، لیکن رب رسول دی نگاہ چ وہ اعلیٰ نہیں، رب رسول دی نگاہ چ وہ اعلیٰ نہیں، قرآن دے روح نال وہ اعلیٰ نہیں، بلکہ رب دا قرآن فرماندا ہے کہ رب تے رب دے حبیب دی نگاہ، رب تے رب دے حبیب دی بارگاہ دندر اعلیٰ کون ہے؟ رب دا قرآن فرماندا ہے اعلیٰ او نے جڑے ایمان لے آئے اخلاص دے نال، پھر اخلاص دے نال اچھے اعمال کیتے نے، کی کیتے نے؟ اچھے اعمال کیتے، چنگے اعمال کیتے نے۔ جدو چنگے اعمال کیتے نے رب دا قرآن فرماندا ہے اولئک ہم خیر البریہ، تمام لوگاں تو اعلیٰ، بہتر، افضل لوگ او نے۔ مولا پھر اے افضل نے، پھر اے نواز سے تو کوئی انعام بھی رکھے ہے کہ نہیں رکھے؟ تو خالق کائنات جل والا نے اپنے پاک کلام کے اندر بیان فرمایا جنات تجری من تحتی
हल अनहारु खालिदीन फीहा आबादा। कि फरमाया आबा दा जन्नातिन तजरी मिन तहती हल अनहारु खालिदीन फीहा आबादा। रब्बे दुल जलाल फरमांदा है मैं दाखिल करांगा जन्नत बसने वाले बाग ने जिसे थले नहर जारी और सारी ने, नहर जारी और सारी ने, उत्थे केड़िया नहर जड़िया जारी और सारी ने, दुध की नहर भी है, शहद की नहर भी है, और शराबं तहूरा, ए दुनिया की शराब हराम है, ये पीन दे नाल इंसान नू नशा चढ़ जाता है, पीन दे नाल इंसान गमराह हो जाता है, इंसान नू माँ बेटी का हया नहीं रहिंदा, इस वड्डे छोटे की तमीद नहीं, क्योंकि ये शराब तमाम बुराइयां की जड़ है। रब फरमांदा अगर इस शराब नू तुसा दुनिया के अंदर अगर छड़ देवोगे जदों क़यामत अल दिन मेरी बारगाह च पेश होना है, नेक आमाल करके पेश हो गए शराबन तो हूरा, मैं तुहानू शराब पिलावांगा जिहड़ी पाक होगी, जिहड़े पीन दे नाल ज़ायका आएगा बदबू नहीं आएगी। पीन नाल की होएगा बोलो, ज़ायका आएगा, खुशबू आएगी, लज्जत मिलेगी, सुरूर आएगा। मैं शराबन तहूरा तुहाडे वास्ते ओ शराब रखी है। रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया जन्नत च दाखिल करांगा, जन्नत च दाखिल करांगा, दाखिल करन तो बाद जन्नत तुसी जाना नहीं बल्कि खान फीहा आबादा, हमेशा हमेशा तुसा ओहदे च रहना, हमेशा हमेशा ओहदे च रहना, जाना नहीं। लेकिन यह है कि थोड़ी जी जरा इतने मेहनत करनी पैनी है। मेरे आकल इस्लातुस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सरकार मदीना अली सलातुस्सलाम दा फरमाने आली शान है, सहबे मिसकात ने नकल फरमाया, सरकार ने फरमाया लोग जो जन्नत दाखिल हो जाएंगे उन खाणगे पीणगे लेकिन ना वो थुकणगे ना पखाना आएगा। साहबा कराम अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर की सरकार ने या रसूलल्लाह पेशाब पखाना थुक, सरकार ने फरमाया कोई चीज़ नहीं होनी, बस बेकार लेना है, हर शाही हदम हो जानी है, हर शाही हदम हो जानी है। अज मैं ते तुसा मच्छी खाण की खातिर किथे किथे सफ़र करने हैं, करने हैं कि नहीं करने हैं, यार ऐदी नहीं सही ओदी बड़ी चंगी है, सफ़र करके जाने हैं। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने जो जनती जन्नत दाखिल होंगे रब्बे ज़ुल जलाल मेज़बान होएगा और हजूर दे उम्मती मेहमान होंगे। रब फरमांदा मेज़बानी का दी करांगा, मछली का खाना देवांगा, सोने ते चांदी दे बर्तन होंगे। लेकिन यह है कि थोड़ी जरा इतने मेहनत करनी पैनी, इतने थोड़ी जी मेहनत करनी पैनी, मेहनत बगैर तो फिर कुछ नहीं लगता ना, कि लग जाता है, थोड़ी जी हमें मेहनत करनी पैनी है। रब फरमांदा है सोने ते चांदी दे बर्तन मेहमान नवाजी होगी, आलीशान परिंदियां दा गोश्त मिलेगा। जिस चीज़ की बंदा तमन्ना करेगा ना, जिस चीज़ की तमन्ना करेगा कि काश अज बटेरियां दा गोश्त जरा होना चाहिए सी, तमन्ना है ना, तमन्ना करेगा कि अज होना चाहिए, तुहानू पकाने की जरूरत नहीं, किधर बाजार जाने की जरूरत नहीं, परेशान होने की जरूरत नहीं। मेरे आकल सलाम ने शार फरमाया इंसान जिस गोश्त की तमन्ना करेगा, जिस चीज़ की तमन्ना करेगा, सिर्फ उन्हें दिल तमन्ना करनी, आनन फानन आलीशान हंडिया तैयार होकर उसके सामने आ जानी। लेकिन यह है कि इतने थोड़ी जी मेहनत करनी पैनी है, मेहनत तो बगैर नहीं। रब दे कुरान ने फरमाया ना कि जेडे ईमान लिया फिर आमाले सालिया कीते वो सारे तो बेहतर है, तो असा उन्होंने जजा जन्नत उल फिरदौस रखी, की रखिए जन्नत उल फिरदौस रखिए। रब फरमाता मैं जन्नत अदा कराँगा और जन्नत जन्नत उल फिरदौस अदा कराँगा, उस अंदर चश्मे होंगे आलीशान के होंगे, चश्मे होंगे आलीशान, फल भी होंगे,
तरह तरह के किस्म के फल होणगे, मेवे होणगे, हर शै आलीशान किस्म की खजूर होनी है। इत्थे तां बेईमानी हो जाती ना, भी खांदे कुछ ने तो देंदे कुछ ने, उत्थे बेईमानी वाला चक्कर कोई नहीं। आलीशान खजूर मिलेगी खाण वास्ते, जिहदा सैका और लज्जत एक दुनिया अंदर अलग ही होगी। दुनिया के अंदर अलग ही होगी, दुनिया च वह नहीं मिलना। और फिर रब्बे दुल जलाल का कुरान फरमाता है, उसे होरां भी देवांगा, 70-70 होरां भी लभणगियां। होरां नहीं तो फिर होरे तो पक्का ही नहीं ना। जे कोई चंगे काम करांगे फिर होरां, जे बुराई वाले काम कर जावांगे तो फिर की लभणगियां। बोलो, जे असा चंगे काम करांगे तो रब का कुरान की फरमाता है, मैं की रखियां ने हूरां, और वह हूरां मिलनगियां। आलीशान तकिए लगे होणगे, बिछौने विछे होणगे, पलंग लगे होणगे जिस ते जनती सकून नाल बहणगे। इत्थे पलंग ते बहण वास्ते बाजारों बैड लियाना पैंदा है, ऐ चादरां आलीशान लियाणियां पैंदियां ने। लेकिन मौला ताला जल्ला शानो दा कुरान फरमांदा, उत्थे मेहनत करने दी जरूरत, इत्थे सिर्फ मेहनत करनी, उत्थे हाथ पैर नहीं लाना, बस जो इरादा करना है वह आ जाना है। जे तेरा रौक होवे ते रब्बे दुल जलाल दे कुरान च पढ़ के सुनावा। मौला ताला जल्ला शान अपने पाक कलाम अंदर बयान फरमाया, मुत्तकीन अला फुरूशिन बतायिनुहा मिन इस्तबरकिन। रब्बे दुल जलाल ने फरमाया, जंती ऐसे बिछौना ते टेक लगाए होंगे जिन्हों का अंदरूनी हिस्सा मोटा ते रेशम होएगा। आलीशान पलंग होंगे, आलीशान पलंग होंगे जिस बैठे होंगे, और जंती फल आलीशान उन्होंने तरफ झुके होंगे। इतने तक अगर तमन्ना की ना कि यार सेब खाना है तो बाजार जाना पैंदा है, रब्बे दुल जलाल दे कुरान ने फरमाया, तो तुसां जिस चीज़ की तमन्ना करनी है बाजार नहीं जाना पैना, मंडी नहीं जाना पैना, मार्केट नहीं जाना पैना, पैसा खर्च नहीं करना पैना, सिर्फ दिल अंदर थोड़ी जी तमन्ना करनी है कि फलानी चीज़ होनी चाहिए है। तो मौला ताला जल्ला शान ने फरमाया, अगर बंदा खलोता है तो फल उदे तकर मुँह तिकर पहुँच जाएगा, अगर बैठा है तो बैठे तिकर पहुँच जाएगा, अगर लेटे बैड से तकिए तकिया ला के लेटे है, पलंग ते लेटे है, तमन्ना की फलानी चीज़ का फल होना चाहिए, फलां पौधे का फल होना चाहिए, तो मेरे आकर इस्लातु सलाम ने इरशाद फरमाया, फल तुहाडे मुँह के करीब आ जाएगा। फल की होएगा? बोलो, फल करीब आ जाएगा, फल करीब आ जाएगा। सिर्फ ये है कि दुनिया अंदर थोड़ी जी मेहनत करनी है, अल्लाह रसूल नू राजी करना है। जो राजी कर जाओगे फिर आलीशान पलंग भी मिलेंगे, जेडे इत्थे अमीर इस्तेमाल करते सन उत्थे अमीर नहीं, उत्थे गरीबां नू लभेगा। तो अगे रब्बे दुल जलाल ने फरमाया, फी हिन्न कासिरातु तर्फ लम यतमिस हुन्न इंसुन कबलहुम वला जान फबियी आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान। फरमाया, तुहाडे वास्ते जंती औरतां रखियां ने ते उन्हां दे शोर ते सिवा किसे अख ने तकिया भी नहीं होना। की फरमाया? तकिया भी नहीं होना, ना किसे इंसान ते ना किसे जिन ने उन्होंने उछू आना है, हाथ लाया होना है। रब दा कुरान फरमांदा, फबी आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान, तुसा मेरी केड़ी केड़ी नेमत नु झठलाओगे। बोले ओ, अपने फरमाया मेरी, अगे फरमाया हल जदा उले सां, और नेकी दा बदला इंजी मिलता है, नेकी दा बदला इंजी मिलता है, नेकी दा बदला इंजी मिलता है। इस वास्ते इत्थे थोड़ी जी मेहनत करनी पैनी है, मेहनत करो
मेहनत तो बाद रब्बे दुल जलाल ने फरमाया आलीशान औरतां मिलनगियां, पलंग मिलनगे, बेड आलीशान होंगे, रेशम दा बिछौना बिछे होएगा। आजकल बंदा रेशम नहीं खरीद सकता, लेकिन मौला ताला जल्ला शान ने फरमाया ऐ मेरे बंदे आ दुनिया के अंदर थोड़ी जी मेहनत कर ले, मेरे ते मेरे हबीब दे अहकाम दे मुताबिक जिंदगी बसर करके आ, अपनी औलाद नु दीन ते ला के आ, मरण तो बाद जदो आएगा ना मैं कबर दे बागन भी जन्नत दे बागन च एक बाग बना छड़ांगा, कबर नु भी जन्नत दे बागन च एक बाग बना देवांगा। लेकिन थोड़ी जी सजना इत्थे मेहनत होनी है, मेहनत तो बाद फिर रब्बे दुल जलाल फरमांदा जदों अख बंद हो जाएगी ना, जदों मेरे कोलों आएगा ना तो फिर तेरी कबर नु जन्नत दे बागन च बाग बनावांगा, फिर कबर दी जो एक जन्नत दी खिड़की भी खोल देवांगा जिथों जो जन्नत दे नज़ारे करदा रहेगा। तो मेरे आका अली सलातु सलाम दा फरमाने आली शान सरकार मदीना अली सलातु सलाम ने इशार फरमाया जन्नती जदों जन्नत चले जाएंगे ना तो जन्तियां वास्ते एक बाजार लगेगा, हफ्ते च एक बाजार लगेगा, जिवें साडे भी बाजार लगते ना, ये तो उरियानी फाशी बेगैरती बेहयाई दे बाजार ने ना, बेगैरती बेहयाई उरियानी फाशी जनाह दे अड्डे जनाह दे मरकज ने, लेकिन वो बाजार पाक होएगा। वो बाजार केड़ा बाजार होना है, रब्बे दुल जलाल ने अपने प्यारे महबूल इस्लातु सलाम ने फरमाया बीबा ऐलान कर, मेरे महबूल इस्लातु सलाम ने शर फरमाया जन्तियां वास्ते एक बाजार लगेगा, जेडे जुमे दे जुमे जन्ती उस बाजार च जाणगे। कदों जाणगे? जुमे दे जुमे। अज असा जुमे तो टलाने हैं, वक्त दे नाल नहीं आने हैं। मुसलमाना जरा गौर कर कि जेड़ा बंदा दुनिया च रह के एक दिन जुमतुल मुबारक आंदा डेढ़ घंटा, जेड़ी कौम जुमे नू नहीं दे सकती, दावा रखे कि मैं फिर जन्नत जावांगा, रब्बे दुल जलाल फजल फरमाएगा नहीं। रब ने जो फरमाया है कि मेरे आकाम आहद मुताबिक जिंदगी बसर कर, जो बसर करके आएगा फिर जन्नतुल फिरदौस भी देवांगा। तो खाली नहीं सजा के रखी है, इंज नहीं सजा के रखी, हूरां नू भी सजा के, हूरां नू भी सजा के उत्थे उस मकान अंदर रखे आवे, आलीशान पलंग भी लाए ने, आलीशान तकिए भी लाए ने, ते रेशम दे बिछौने बिछा के रखे ने, रेशम दे बिछौने बिछा के रखे ने। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे असा, मेरे आका अली सलातु सलाम ने इशारा फरमाया जन्नती जदों जन्नत चले जाएंगे, जन्नत च फिर एक बाजार लगेगा, जन्नती हर जुमे दे जुमे उस बाजार के अंदर जाएंगे, और शुमाली एक हवा चलेगी जेडे उन्होंने कपड़े थे उन्होंने चेहर को खूबसूरत कर देगी, उन्होंने हुसन बोलो तो सही ना। ये कौम इतने करीमा ला के चिट्टी होंगी फिरती है, कुड़िया मुंडे करीमा लाते फिरते हैं, फलानी करीम आई है बहुत चिट्टा कर दी है, जो तो चिट्टे हो गए माँ ने कहा पुत्रा मैं तेरी शादी फुफी वाले करनी, नहीं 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 मैं नहीं करना, ओदा मेरा जोड़ने, मैं क्या पूथा तेरा पहला अमरीकी सी, लत्तां तेरिया लंदनी सन, है हाथ तेरे पता केड़े सन, ते हुण तू मैं नहीं करना, मैंने करीम ला के चिट्टो आया मर रहे, तेरा खाना खराब है, असल हुसन थोड़ा है, इत्थे कौम करीमा ला के चिट्टी होंदी है। मेरे आकल इस्लात उस्लाम ने शायद फरमाया जन्ती जदों जन्नत चले जाएंगे जुमे वाले दिन एक बाजार लगेगा, जदों जाएंगे और एक हवा चलेगी, हवा उन्होंने कपड़े ते उन्होंने हुसनो जमाल नू बदा छड़ेगी, उत्थे करीमा शरीमा कोई नहीं, इत्थे तो मुंडे करीमा ला के चिट्टे होंदे फिरदे ने। ओ मैं क्या चेहरा चिट्टा नहीं होना चाहिए, दिल चिट्टा होना चाहिए, चेहरा चिट्टा होवे दिल अंदरू काला होवे, हैं ओ जिवें सुल्तान बाहू वाले राम ने फरमाया सी ना कि मुंह काले नालों दिल काला, दिल काले नालों मुंह काला। अरे फिर ना सुल्तान बाहू वाले रामा ने फरमाया सी सुल्तान उल आरिफीन रदी अल्लाह तआला आपने फरमाया सी कि दिल दिल काले नालों
चंगा यानी मुंह काला होवे लेकिन दिल काला ना होवे जेड़ा दिल काला होवे मुंह भावे चिट्टा होवे अबू लाब जेड़ा सी ना लालियां बखदियां सन अबू लाब दियां लेकिन मुनाफिक सी काफिर सी बेईमान सी गुस्ताखे रसूल सी ओ बिलाल रंग दा काला सी लेकिन मेरे कमली वाले नू प्यारा सी बिलाल रंग दा बोलो तो सही ना बिलाल रंग का काला है लेकिन कमली वाले को प्यारा है इसलिए कहा था किसी ने कि माना कि सूरज का जमाल अच्छा है माना कि सूरज का जमाल अच्छा है कसम बा खुदा इससे तो बढ़कर मेरे मोहम्मद अरबी का बिलाल अच्छा है। और किड्डे बेवकूफ लोग ने जेड़े सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह मजमाइन दी जात गिरामी ते तान कर देने कसम बा खुदा जमाने दा हरामी हो सकदा मोमिन नहीं हो सकदा जेड़ा सहाबा अहले बैत ते तान करे। सहाबा पाक सन सहाबा पाक सन से फरमाया कि दिल काला ना होवे मुंह काला होवे खैर है हुण मुंडे करीमा ला के मुंह तो चिट्टा कर लेंदे लेकिन दिल काले दे काला ही है वो दिल चिट्टा किंज होना है वो कुरान हदीस नाल होना है जिहड़ी अज असां छड्ड बैठे हैं। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हवा चलेगी उन्हां दे कपड़ियां ते उन्हां दे हुस्न जमाल नूं बढ़ा देवेगी खूबसूरत कर देवेगी जदों खूबसूरत करेगी ना ते घर जदों वापसी लौट के आणगे ना ते उन्हां दीआं बीवियां बच्चे का आखण बीवी आखणगी भाई तुसा तो साढ़े जान तो बाद घरों जान तो बाद होर चिट्टे हो के आ गए उसनों जमाल बढ़ गया की कीता जे वो फिर पुछणगे ओ पुछणगे हाँ इत्थे तक करीमा ला के चिट्टे मरण तो बाद भावें कबर च पता की होंगे रंग भावें जिहड़ा पहले से उसने भावें पूरा हो जाए करीमा ला के चिट्टिया नहीं होना नौजवानो कुरान हदीस पढ़ो रंग फिर चिट्टा हो जाएगा रंग फिर चिट्टा होएगा जे करीमा नाल चिट्टे होंदे ते अबू लाह भी सहता पता सी। खैर सरकार ने के फरमाया जो तो घर से अंदर वापसी आणगे ना उन्होंने हुस्नो जमाल बड़ा ज्यादा हो जाएगा तो उन्होंने घर दे आखणगे तो साढ़े जान तो बाद बड़ा थोड़ा हुस्नो जमाल बढ़ गया है तो वह भी आखणगे रब्बे दुल जलाल की कहो साढ़े जान तो बाद हुसन भी बथेरा हो गया है अपने घर दे भी औरतों को आके आखणगे वो जरा बाजार लगेगा ना मुफ्ती अहमद यार खान नईमी गुजराती अलेरा मशरा करते फरमाते ने उस बाजार के अंदर सिर्फ मर्द जाएंगे बीबियां नहीं जाएंगियां इतने तो लेले वागू सारी नसियां फिर दी ना है हकीकत कहता पे गुस्सा करते पे हो हाँ हाँ मुफ्ती अहमद यार खान नईमी गुजराती फरमाते ने जरा बाजार लगेगा ना उसे बीबियां कौन जाएंगे तो हूँ मर्द घर बंद ने बीबियां लेले वागू बाजार नसियां फिर दी और मैं क्या खुदा का खौफ करो बीबिया घर बाओ जी शह लैनी आप लो मरो बजुर्ग फरमा दे दो चीज़ा चले जाना तो फिर वापस नहीं आदियाँ ईमान ते एक इज्जत की ईमान ते इज्जत ईमान ते इज्जत चले जाए वापस नहीं आ सकती हाँ इस वास्ते अपनी बीबिया घरों घर घर च रखो आप जाके जुत्ती लिया आप कपड़ा लिया आप जा इन्हू ना भेज वरना ईमान जाया कर पाएगा अपनी इज्जत का ख्याल कर ना जन्नत च बाजार लगेगा जन्नत च एक बाजार लगेगा लेकिन उस बाजार उस जन्नत के बाजार किसी का वहमो गुमान उस बराई वाले पास जाना जो जन्नत बंदा जाएंगे उतने तो होने कख भी नहीं सारे जन्नती होंगे तो जन्नत जी जो बाजार लगेगा जुमे दे जुम उ भी मर्द जाके जमा होंगे बीबियां नहीं जानगियां बीबियां घर ही बैनगियां तो घर बैठिया बैठिया उन्होंने हुस्नो जमाल रब्बे दुल जलाल ज्यादा कर देगा। मेरे आकर इस्लाम तू सलाम दी बार के हाजिर हो बीबियां अर्ज कर दिया ने या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेड़े मर्द ने ये बार जाके जिहाद करते ने बार जाके जिहाद करते ने इना मकाम पा जाते ने सुने अस घर बैठिया वे तो सानू भी ज्यादा दो मेरे आकर इस्लाम तू सलाम ने इरशाद फरमाया तुसा घर के अंदर वापरता रहो तो भी मकाम मिल जाए। तो हुक्म है कि बीबी नमाज बाहर सेन दे पढ़ने दे बजाय अंदर कमरे च पढ़े कमरे बजाय तय खाने च पढ़े हूँ तो ले लवेंगे भजियाँ फिर जैसे दिल कर दे नमाज का हुक्म है कि तय खाने पढ़े ये हुक्म है कि बाजार अंडवटे ला के जिथे मर्जी ये कसूर कहता है ये पहले नंबर बाप दा है जे बाप नहीं भाई दा है जे भाई नहीं तो फिर शोर का कसूर है
हजूर सर्वे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी फरमान सरकारी सलातु सलाम दा फरमाने आली शान है एक बीबी दी वजह तू तीन बंदे जहन्नम च जाणगे। एक बीबी दी वजह तू तीन बंदे जहन्नम च जाणगे, वो केड़े? शोहर जाएगा, बाप जाएगा, भाई जाएगा। लेकिन असा कदे गौर कीता की वजह है? असा अल्लाह रसूल दी पहचान, अल्लाह रसूल दी पहचान अपनी औलाद नू नहीं कराई, अपनी पहचान करवाई है। लेकिन जो अपनी पहचान करवाई है, अपनी पहचान तो भी अपनी पहचान तो भी गए हैं लोग, साड़ी औलाद हूँ साडा कदर नहीं करती। क्यों? असा अल्लाह रसूल दे आकाम तू मुँह मोड़े है। अगर बाप वक्त नाल नमाज जुमा की आदान हो जाए, वक्त नाल इमाम तू पहला आके मस्जिद बहेगा ना, तो औलाद पहले आके बवेगी। बाप जो टाइम वेखता रहना कि इमाम इन्ने बजे फारिग होना तो मैं इन्ने बजे जाना है, तो औलाद ने जमात तो बाद ही वड़ना, पहली गल उन्हें वड़ना ही कोई नहीं। इस वास्ते मुसलमानों मुख्तसर जी साड़ी जिंदगी है, एवं मुख्तसर जिंदगी है, जिंदगी का कोई पता नहीं कि हमने सह निकल जान, एवें आकड़े फिरने हैं, एवें आकड़ आकड़ लभना ही फिरने हैं कि पैसा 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 कि चीज़ है नाल कोई शह जाना है। जरूर फरमाते ने अज ऐस जरा लिबास पाया इन तीन तू चार जेबा ने यह भी देन च रख, जो तो रूह जिस समय जो निकल जानी है ना, एक लिबास पवाया जाना उन्हें एक जेब भी नहीं होनी। बुजुर्ग फरमाते ने मुसलमान आ रब्बे दुल जलाल ने यह रुकू रखे है, रुकू रखे है, नमाज क्यों रखे है? कदे हिकमत सोची है? इस वास्ते जो तू रुकू जाना है तो आखना सुभान रब्बी अल आला, की आखना? मौला तू आला, जब बंदा सजदे जाता की आखदा है? अला तू ही आला। रुकू जावे सुभान रब्बी अल तू ही अजीम है। नमाज इकरार कर रहे हैं, बाहर जाके आकड़ा खलोता है तेरी नमाज का दी हुई, ये तो मुनाफकत इख्तियार करके हैं। नमाज असी पढ़ने हैं लेकिन कदे गौर नहीं किया, कदे गौर नहीं किया। वो फतवा भी ना ला देना मैं पहले सुबह बिल आ ला गया है बाद आखन वजूद हो जाए, वो अगर ये सुनना तो अगर अल्फाज बदल भी जाए तो नमाज तम ही हो जाती जे मत बाहर जाके आना। अज मीडिया का दौर है, अजकल क्लिप कट गया, वेखो जी बाबू साहब ने की कर दिता भी अन्नी दया, तू दीन पढ़िया होता तो तेन पता होना सी ना, जो दीन नहीं पढ़िया तो साढ़े गाटे तो ना ला करना दीन पढ़। इस वास्ते अगर सजदे जी या रुकू जो कोई तस्मियाँ बदल जाए तो भी नमाज हो जाती है, फतवा ना ठोकना। हूँ कौम तो सुल्तान राई भी बली मनी खलोती है, कहते ना ना जी मौलवी साहब मैंबर तो बह के सुल्तान राय तो पांच वक्त नमाज पढ़े। मैं यजीद वक्त जरा यजीद सी ना जरा बेईमान इमाम अली मकाम के मुकाबले चाया सी, वक्त का मुफस्सर सी, एड्डी वड्डी सिर ते पग बनता सी, हुण यजीद नूं फिर क्या आखांगे? यजीद कुरान का मुफस्सर होया, कुरान का मुफस्सर सी, बुखारी मुस्लिम सारियाँ हजूर सलातु सलाम के दिशा यजीद नूं याद सन। लेकिन जो फिटिया लाना तेने पाई इमामे वाले मकाम के मुकाबले जा खलोता है, तो मैं कह सुल्तान राय साडा वाली नहीं, शैतान का वली हो सकता है। साडा वली ख्वाजा अज मेरी दात वाली है, जेरी ताजदार है गोला मेरी शाह या किबला आलम ख्वाजा खाजगान ख्वाजा किबला नूर नूर मालवी है। साडा वली कौन है? किबले आलम मारवी ने, ख्वाजा अजमेरी ने, दात अली जेरी ने, ताजदारे गोला ने, ताजदारे गोला ने। दर्द कर वक्त हो गया है मुख्तसर कि नमाज जैसे आखने सुबहान रब्बी अल अजीम, सुबहान रब्बी अल आला। मौला तू ही अजीम है, तू ही आला है। लेकिन जो नमाज तो बाहर जाने हैं असा आकड़ जाने, अस नो मैं ही हाँ, साड़ी मैं ही नहीं मरी, ये मैं ही सानू लैके डुब बैठी है। जो किसी ने कहो ना कि यार आ नमाज पढ़ने चली है, नमाज का टाइम पता क्या है? ओ मौली साहब तू जाओ मेरे कपड़े नहीं सही। अजकल कौमे ही बहाना बनाते हैं साढ़े कपड़े नहीं सही, कोई आके कह देना कि आ यार तेन वली मैं तो लै चलना, एक मैं ठहर जा मैं हमने कपड़े बदल लवान। लानत पवी नमाज वास्ते कपड़े नहीं सही सन, तुन्न वास्ते हमने करूँ कपड़े बदलाना है। दस तू कद आखा सुभान रब्बी अल आला, तू तो रब रब के हबीब के नाल भी मुनाफकत इख्तियार की, रब ते रब दे हबीब दे नाल ही मुनाफकत इख्तियार की। इस वास्ते सुलझो अपने आप नूं सवारो,
ये दुनिया फानी है, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, दुनिया फानी दी बदम सजी है, कोई आया है कोई आया है, इन्हें चला जाना है। सदा असा इतने नहीं रहना, अपनी औलादा नू खुद कुरान शरीफ सिखाओ, कुरान के मुताबिक जिंदगी बसर करो। जो तुसा खुद जिंदगी बसर करोगे, अपनी औलाद नू कुरान हदीस के मुताबिक चलाओगे, जो चलाओगे मरण तो बाद। मैंने बड़ी खूबसूरत गल याद आई, मुल्ला रूमी अली रामा ने फरमाया सी कि असा जो बंदा गुनाह करे ना, जो मर जाता असा नहीं यार बंदा मर गया तो गुनाह मर गए ने। मुल्ला रूमी अली रामा ने मस रमी रूमी शरीफ गल नकल फरमाई, फरमाया बंदा मर गए गुनाहगार बंदा मरिया, लेकिन बंदे का गुनाह नहीं मरिया, बाकी जिंदा है जे। मुल्ला रूमी अली रामा को पूछा गया क्यों, उन्होंने बड़ी लंबी छोड़ी मिसाल दी, लेकिन मैं तुम्हें तो जटकी पंजाबी सादी मिसाल दे के समझाना। एक बंदा अपने धी पुत्र की शादी करता है, की करता है बोलो तो सही ना, करते सारे ही हो, जेड़ा गल कर लगा मुकाला सा सारे मली बैठे हैं अगे। इकबाल ने कहा ना, उठा कर फेंक दो बाहर गली में, नई तहजीब के अंडे हैं गंदे, जबान से कह भी दिया ला इला तो क्या असल दिलो निगाह, मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं, गला तो घूंट दिया अहले मदरसा ने तेरा, अब कहाँ से आए हक की सदा ला इला इला। साडा हूँ गला मौलवी का घुट छटे है, हूँ साग की सदा कितों आनी है। खैर मिसाल दे रहा सा, मुल्ला रूमी अली रामा ने फरमाया गुनाहगार बंदा मरदा है लेकिन उसका गुनाह नहीं मरदा, गुनाह उदा दिंदा रहिंदा है। तुसीं कहोगे गुनाह किंज दिंदा रहिंदा है, मुल्ला रूमी अली रामा ने बड़ी लंबी छोड़ी मिसाल दी, लेकिन मैं उस पासे नहीं जाता, तुहानूं समझ नहीं आनी। आम छोटी मिसाल देने, असा धी पुत्र की शादी करने करने है कि नहीं करने, धी पुत्र की शादी करने है, बैंड बाजा ले आने हैं कि ले आने हैं, बैंड बाजा ले ढोल आले ले आने हैं, नचाने हैं गाने गवाने हैं, गवाते नहीं बोलो तो सही ना यार, मूवी बनाने हैं, और मैं ना शोर नो शोर ना बेशोर आ दलिया तेरे हिस्से बाद जानी है, मूवी वाला पहला वेख जाता है, तो इतने गैरत मर जाती है। तो माड़ी कोई इमाम गल कर मौलवी साहब ये गल नहीं करनी, मैं कट देवे। मैं कह शोएब अली सलातु सलाम की कौम ने भी कहा, कॉल अल माल उल्लादीना, शोएब अली सलाम की कौम ने कहा ओ शोएब बाद आ जा, अल्लाह के नबी ने कहा ओ शोएब अली सलाम बाद आ जा, वरना इस बस्ती तेन कट मारांगे बाहर, जेड़े तेरे नाल लगे ने वो भी नुकसान उठाएंगे। रब का कुरान फरमाता शोबे अली सलातु सलाम, हजरत शोबे अला नबी अली सलातु सलाम दे जेड़े आप दे बस्ती रहने वाले सन, उन्होंने कहा असा करने बैंड बाजे सारा करने, दूसरे ने वेख्या वह भी नाल लग गया, पहला जिन्हें इब्तदा की उन्होंने वेख के आंदा यार इन्हू कुछ नहीं मैं करना, लग गया जिन्ना गुनाह उन्होंने मिलया उन्ना वो गुनाह चलता गया, अगले ने वेख के किया उन्हें यार उन्हें किया मैं भी करना, उन्हें कहा मैं उन्हें किया मैं भी करना। अगर धी बहन की शादी हो, धी बहन की शादी या बाप बेटे बाप अगर बेटे की शादी करता है, मेहंदी वाली रात अगर कुरान हदीस के मुताबिक महफल हो, फिर वो अंदर मियाँ बीवी के हकूक दसे जान, तो सुनी गल नहीं, मियाँ बीवी के हकूक दसे जान, खाली शावत कर पूरी करना मकसद नहीं, बेबा शादी होगी शावत पूरी करने तो जानवर भी कर रहे हैं, मियाँ बीवी के अगर हकूक दसे जान कि मियाँ बीवी ने इंज कुरान हदीस के मुताबिक जिंदगी बसर करनी है, वह दसिया जाए कि नौ का फर्ज ए बनता है सोहरे की खिदमत करना, सोहरे का फर्ज नौ तो ए है, सस का ए है, नौ का ए है, अगर वह कुरान हदीस के मुताबिक दसे जान तो घर के अंदर लड़ाई पवे, जो सुबह बरात जाए सुबह जो बरात जाए मौलाना सानू बुलाया जाए, पहले कुरान की तिलावत होवे, फिर नात खानी होवे, सरकार की जात ते दरूद शरीफ पढ़िया जाए, फिर जो बरात जाए सारिया बीबिया ने टोपी वाले बुरके पाए हो पाए हो, बीबिया पिछे हो मर्द अगे हो, नाते रसूल सल्लम आलम सल्ला वसलम असी हाल तिकर या किसी हवेली किया करते जाइए, जो हाल ज जाइए हाल भी आखिए मियाँ असा हिंदू नहीं सिख नहीं किरान नहीं मुशरक नहीं असी मुसलमान है, इतने हाल अंदर कुरान हदीस के मुताबिक कोई ना कोई चीज़ चला असी मुसलमाना दे बाल दाखिल होए हैं, निकाह सुन्नत के मुताबिक मस्जिद पहले ही पढ़िया जाए होवे, उस बाद उत्थे जाके कुरान हदीस के मुताबिक दुआ होवे, दस आके किसी बीबी नूं तलाक ही हो जाए तो फिर मैनू फड़ लवे। अज की वजह है शादी शौक ना करने छे महीने बाद कुड़ी गाड़ा ही बैठी होंगी, क्यों होंगी अगर सोचे, असा कुरान हदीस तो हट गए हैं, असा कुरान हदीस तो हट गए हैं। मैं अल आकिब रिसाला निकलता सी मौलाना खादम हुसैन का, मैं उस पढ़िया सी, उन्हें एक रिसाला ने कहा
सन 2012 च मैं रिसाला पढ़िया सी, सन 2012 8 का पढ़िया सी। उन्हें कहा सी पूरे पंजाब के अंदर साल अंदर 50,000 बीबी नूं तलाक होंदी है, पूरे पंजाब के अंदर साल भर के अंदर किन्नी बीबी नूं तलाक होंदी 50,000। फिर मैं सन 2012 जो उन्होंने रिसाला पढ़िया आकिब जब निकलता से, मैं कहा सी साल के अंदर सिर्फ लाहौर के अंदर 35,000 बीबी नूं तलाक हो रही है, पूरे पंजाब के अंदर तक 1.5 लाख बीबी नूं तलाक होंदी। क्यों होंदी? असां कुरान अजीज तू हट के शादी करना। दुआ कर, वक्त हो गया, बाकी गल इंशाल्लाह समझाऊंगा। मामला ये बला